हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कानपुर के स्टूडेंट चैनल पे। और दोस्तों, मैंने सीआरपीएफ एससीएम का टाइपिंग देने गया था। उसमें मेरे 342 वर्ड मैं 10 मिनट में राइट कर पाया था और 8 वर्ड मैं राइट नहीं कर पाया था, इसलिए मैं उससे बाहर हो गया हूँ। तो दोस्तों, अब जिन लोगों का टाइपिंग बचा हुआ है वो लोग सही से टाइपिंग करें और थोड़ा सा टाइम का भी ध्यान दें, क्योंकि मुझसे गलती हो गई थी। मैंने टाइम को स्क्रीन पे नहीं देखा, मैं टाइप करता रहा। जब टाइम मैंने देखा स्क्रीन पे तो मेरे पास सिर्फ ओनली 37 सेकेंड बचे थे। तो मैंने थोड़ी सी और स्पीड इंक्रीज़ की, लेकिन मेरे तब भी 8 वर्ड छूट गए। और मेरी जो गलतियाँ थी वो मैंने 4 मिस्टेक की थी। सिर्फ गलतियों की वजह से मैं थोड़ा स्लो टाइप किया कि गलतियाँ ना हों, कम से कम गलतियाँ हों। लेकिन टाइम मैंने थोड़ा सा गलती हो गई देखने में कि मैं थोड़ा सा पहले अगर देख लेता तो शायद मेरी टाइपिंग आज निकल गई होती। तो दोस्तों, टाइम का भी एक बार स्क्रीन पे ज़रा देखते रहना कि कितना टाइम बचा हुआ है और कितना टाइम अभी मेरे पास हो गया, कितने वर्ड या फिर कितना मैं टाइप कर चुका हूँ। तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना। और सबसे मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि उसमें गलतियाँ ना हो पाएँ, क्योंकि अगर ज़्यादा गलतियाँ करोगे तो फिर किसी हालत में भी पास नहीं हो सकते हो। और मेरी सिर्फ ओनली 4 ही गलतियाँ थीं, लेकिन अब उन गलतियों का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि अगर मैं उसके बाद टाइप करता आगे 8 वर्ड और हो जाते तो फिर पास था, लेकिन मेरे हो नहीं पाए पूरे। तो दोस्तों, ध्यान रखना। और क्योंकि उसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं किया गया है, इसलिए गलतियों पे ज़्यादा मतलब ध्यान दिया जाता है कि गलतियां ना हो। अगर ज़्यादा गलतियां करेंगे हम लोग तो फिर एक गलती का 20 सही वर्ड 10 सही वर्ड सॉरी एक गलती का 10 सही वर्ड उसको माइनस करता है। तो इसलिए सिर्फ ओनली 5% गलतियां माफ़ होती हैं। उसमें जितनी भी तुम वर्ड टाइप करते हो उसका सिर्फ और सिर्फ 5% ही माफ़ किया जाता है। तो दोस्तों, जिसका भी टाइपिंग बचा हुआ है, थोड़े से बच्चे अभी शायद 80,000 और पास कर दिए गए, 80,000 पूरा टोटल शायद 1,45,000 स्टूडेंट को पास किया गया है। सेकंड मेरिट लिस्ट भी आई है। तो जिन लोगों का सेकंड लिस्ट में है और उनकी भी टाइपिंग बची हुई है तो वो ध्यान रखें और सही से टाइपिंग करें। प्रेजेंटी बहुत कम हो रही है, बच्चे बहुत कम पास हो रहे हैं। मेरा जो बैच था उसमें 61 का बैच था, उसमें से सिर्फ ओनली एक बच्चे का हुआ था टाइपिंग क्वालिफाई, और उसी को सिर्फ लिया गया था और उन सबको तुरंत से बाहर कर दिया गया था। मेरे पास उसमें जो एडमिट कार्ड होता है उसमें नॉट क्वालिफाइड लिख के तुरंत से बाहर, वो पता तो तुरंत ही चल जाता है जैसे ही तुम उस पर सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग हो रही है। जैसे ही तुम सॉफ्टवेयर पे करोगे टाइपिंग फिनिश हो जाएगी, उसके तुरंत बाद वो प्रिंट निकालेंगे। उस प्रिंट पे लिखा होता है कि क्वालिफाई हुए हैं आप कि नॉट क्वालिफाई। बस मैं तो देख लिया था तुरंत से कि जब सिग्नेचर चला कराए जाते हैं उस पर लिखा हुआ होता है। मैं समझ गया था कि मैं बाहर हो गया। उस पर भी लिख के आया था कि आपके 8 वर्ड अभी मतलब इनकम्प्लीट हैं, आपने 342 ही वर्ड टाइप किए हैं और 4 मिस्टेक के साथ में। तो उसका कोई भी मतलब नहीं, मैं बाहर हो गया बस। दोस्तों, ध्यान रखना अपना। थैंक यू।